दोस्तों टीवीएस सेंटॉर्क जो 125 है तो उसका एक बेहद इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों गाड़ी का इंजन का साउंड आप लोग सुन लीजिए। ठीक है, तो इस इंजन में दोस्तों जो प्रॉब्लम है दोस्तों जिसके वजह से आवाज़ आ रहा था तो वो है ये मैग्नेट साइड को, मैग्नेट कवर को उतारने के बाद ना दोस्तों यहाँ पे देखिए ये नट जो है ये लॉक, जिससे पहले जो मैकेनिक काम किया था ना तो ये लॉक होता है जो इस नट बोल्ट को टाइट रखता है। तो इस लॉक को खाली यहाँ पे खाली एक जगह पे लगा के ये नट को ढीला ही छोड़ दिया और ये नट देखिए दोस्तों कितना ढीला है। ठीक है, जिसके वजह से ये साउंड हो रहा था। मैं आप लोगों को थोड़ा सा साउंड सुनाता हूँ। ये देखिए एक छोटा सा गलती की वजह से जो इंजन है ये पूरा ऊपर हो गया है। वो मैकेनिक अगर अच्छी तरीके से अगर इस नट को टाइट करता तो ये इंजन नहीं